वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं गाइस आप सब। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो, जिसमें मैं बताऊंगी कि इस मौसम में सर्दी खांसी या फिर जब वेदर चेंज हो रहा हो, बरसातें हो, तो जनरली लोगों को खांसी हो जाती है, स्पेशली बच्चों को। तो उनका ध्यान इस टाइम पे आप कैसे रख सकते हैं, बिना एंटीबायोटिक दिए, बिना नेबुलाइजर दिए उनको आप कैसे ठीक कर सकते हैं। तो मेरे वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। अगर वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक करिएगा, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा और मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो। जैसा कि मैंने आपको इंट्रोडक्शन में बताया कि आज मैं आपके साथ क्या वीडियो शेयर करने वाली हूँ। तो जनरली ये प्रॉब्लम्स हमारे साथ मतलब आती रहती हैं। ठीक है, अगर चलो बड़े बीमार होते हैं ना, फिर भी 2-4 दिन में ठीक हो जाते हैं और इतना फर्क नहीं पड़ता। पर अगर घर में कोई बच्चा बीमार हो जाए तो उस टाइम पे तो ये होता है, पेरेंट्स का तो बहुत ही बुरा हाल होता है। बच्चा तो सफर करता ही है, उससे ज्यादा उसके पेरेंट्स, क्योंकि उनको ही बच्चे का ध्यान रखना होता है और बच्चे को ऐसे हाल में देखना बहुत बुरा लगता है। तो उसी के लिए मैं आपको बताने जा रही हूँ। क्योंकि डॉक्टर्स के पास अगर आप जाएंगे एलोपैथिक, तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग दवाइयाँ कई डॉक्टर बता देते हैं, नेबुलाइजर दे देते हैं बच्चों को, ठीक है, और एंटीबायोटिक स्टार्ट करवा देते हैं। अभी से छोटे बच्चों को अगर ये सब देंगे तो आगे चल के क्या होगा फिर। तो इसीलिए कोशिश करिए कि उनको ये इतनी हार्ड दवाइयाँ ना दी जाएं। तो उसके लिए मैं आपको बताने वाली हूँ एक ही काफ़ी अच्छी दवाई, जो कि मैं मेरे बचपन में लेती आ रही हूँ। ठीक है, बचपन में जब मुझे कभी सर्दी खांसी होती थी तो मेरी मम्मी मुझे वो ही देती थी। वो ही मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि अगर आपको आपके घर में किसी बच्चे को ये प्रॉब्लम होती है तो आप उसको ये जरूर दीजिए। तो वो है यूनानी दवाई। यूनानी दवाई है ये, ठीक है। इसमें कोई भी नुकसान करने वाली चीज नहीं है। इनफैक्ट ये सारी चीजें जो भी इसमें इंग्रेडिएंट्स डले हुए हैं वो आपको फायदा पहुंचाएंगे और आपको बहुत जल्दी रिलीफ मिलता है इससे। बच्चे को बहुत जल्दी रिलीफ मिलता है इससे। ये है जोशीना, जो कि हमदर्द की दवाई आती है, यूनानी दवाई है ये हमदर्द की, जोशीना। इसमें नॉन ड्राउजी फार्मूला है, नो अल्कोहल, अल्कोहल भी नहीं है इसमें। ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है, इसीलिए मैं आज आपके साथ ये शेयर कर रही हूँ, ताकि क्योंकि मेरे घर में भी ये प्रॉब्लम मेरे बच्चे के साथ होती थी, उसको खांसी जुकाम रहता ही है। तो इस केस में मैं उसे जोशीना देती हूँ। मेरा बेटा 4 इयर्स का है, तो अब मैं 1 साल से छोटे बच्चे के लिए तो नहीं बोलूंगी। देखिए, 1 साल से छोटे बच्चे को तो आप डॉक्टर से पूछ के ही जो देना है दीजिए, पर ये जो है आप थोड़े बड़े बच्चे को ही दीजिए, मतलब 2 साल के बाद ही बच्चे को आप इसको दे सकते हैं। इसके लिए करना क्या है, मैं आपको क्वांटिटी बता देती हूँ, पहले प्राइस वगैरह मैं सब कुछ बताती हूँ आपको। इसका 200 ml का बॉटल है ये, इस तरह की बॉटल है ये। और इसका प्राइस है 115 रुपीज, 115 रुपए, और 3 साल तक की इसकी शेल्फ लाइफ है। पर दवाई तो यूज होती रहती है, मतलब जरूरी नहीं, बच्चे बड़े भी इसको ले सकते हैं। अगर घर में किसी को भी खांसी कफ कुछ भी होता है तो बड़े भी ले सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे लिखा हुआ है कि ये क्या क्या फायदा पहुंचाता है। खांसी नजला ये सब दूर करने में ये बहुत ज्यादा फायदेमंद है। वो सारी डिटेल्स यहाँ मेंशन्ड है। यहाँ पे इसके इंग्रेडिएंट्स मेंशन्ड है। एक्चुअली यूनानी दवाइयों में जो चीजें डलती हैं वही सब इंग्रेडिएंट्स है। बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जिनके बारे में मुझे नहीं पता, फिर भी मेरे को जो समझ आ रहा है मैं आपको बता देती हूँ। अलसी है इसमें, तुलसी है इसमें, अमलतस, पता नहीं क्या होता है ये सब मैं जानती ही नहीं हूँ कि क्या क्या होता है। यूनानी दवाइयों में जो डलता होगा वो सब है। मतलब मेरे कहने का मतलब ये है, बहुत ज्यादा इफेक्टिव है। वीडियो को बहुत ज्यादा लंबा मैं नहीं खींचूंगी, ठीक है। आप इसको जरूर ट्राई करिए। एंटीबायोटिक देने की बजाय बच्चों को ये दीजिए, ठीक है। आप पहले खुद पे ट्राई करिए, अगर अच्छा लगे तो बच्चों को दीजिए। मैं आपको इसकी क्वांटिटी बता देती हूँ। देखिए, चाहे आप बड़े ले रहे हैं या बच्चा ले रहे हैं, इसकी क्वांटिटी का बहुत ध्यान रखना है आपने। अगर 100 ml पानी है तो इसको 10 ml यूज करना है, मतलब रेशो आपका 1 और 10 का होना चाहिए। 1 ml ये और 10 ml ये लेना है दवाई, और 100 ml आपने पानी लेना है गुनगुना, उसमें इस दवाई को मिक्स करके पी लेना है। ये तो बड़े के लिए है, और बच्चे के लिए हाफ क्वांटिटी हो जाती है, ठीक है। बाकी बच्चे की एज पे डिपेंड करता है, उसी हिसाब से दीजिए। यहाँ पे ये सब चीज मेंशन्ड है,
ठीक है गाइज, तो ये मुझे लगा वीडियो आपके साथ शेयर करना चाहिए, इसीलिए मैं शेयर कर रही हूँ। वीडियो पसंद आ गया हो तो लाइक कर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। मिलेंगे बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।